दोस्तों ये जैसे मेरी पहली वीडियो भी है P0340 का जब भी कोट आया, ये सुजुकी कल्टस में हमने कंप्यूटर लगाया था, इसमें एक टीपी का कोड था वो हल कर दिया। ये जो है स्पीडोमीटर का कोड है इसमें, ठीक है। मीटर चल रहा है लेकिन मीटर के पास सेंसर लगा होता है अमूमन, उसकी वजह से ये आ जाता है। और जो तीसरा कोड है P0340, ये कोड जब भी आए तो आपने ये डिस्ट्रीब्यूटर का पल्सर चेंज करना है। ये लगा हुआ था इसमें, ठीक है। तो और ये काबली मंगवाया है। तो जब भी कोड सुजुकी मेहरान में या कल्टस में P0340 का कोड हो तो आपने ये कोशिश करना है जेन्युइन डालना है, चाइना का नहीं डालना। अभी ये हमने काबली मंगवाया है, काबली डालने लगे, ठीक है, चाइना का नहीं डालना। तो जब भी कोड आपका आए तो आपने ये पल्सर चेंज कर देना।